ઇઠ્યાસી પોઈન્ટ ચાર લાખ દિવ્યાંગ મતદાતા છે મહિલા મતદાર સડતાલીસ પોઈન્ટ એક કરોડ છે બાર રાજ્યોમાં મહિલા વોટર્સથી વધુ એકવીસ પોઈન્ટ પચાસ કરોડ યુવા મતદાર અને બે લાખ અઢાર હજારથી વધુ વોટર્સ સો વર્ષથી વધુની ઉંમરના છે ત્રીજા તબક્કામાં સાતમી મે ગુજરાતમાં થશે મતદાન પ્રથમ તબક્કા માટે ઓગણીસમી એપ્રિલે મતદાન થશે બીજા તબક્કા માટે છવ્વીસમી એપ્રિલે મતદાન થશે તો ત્રીજા તબક્કામાં સાતમી મે ગુજરાતમાં મતદાન થશે ચોથા તબક્કામાં તેરમી મે મતદાન થશે અને પાંચમા તબક્કામાં વીસમી મે મતદાન થશે છઠ્ઠા તબક્કામાં પચીસમી મે મતદાન થશે અને સાતમા તબક્કામાં પહેલી જૂને મતદાન થશે અને ચોથી જૂને પરિણામ આવશે પ્રથમ તબક્કાનું મતદાન ઓગણીસમી એપ્રિલે યોજાશે જેમાં એકવીસ રાજ્યોની એકસો બે બેઠકો પર મતદાન થશે જ્યારે છવ્વીસમી એપ્રિલે બીજા તબક્કા હેઠળ નેવ્યાશી બેઠકો પર મતદાન થશે તેવી જ રીતે ત્રીજા તબક્કામાં સાતમી મેના રોજ બાર રાજ્યોની ચોરાણું બેઠકો પર મતદારો પોતાના મતાધિકારનો ઉપયોગ કરશે તેરમી મેના રોજ ચોથા તબક્કામાં છન્નું બેઠકો પાંચમા તબક્કામાં વીસમી મેના રોજ ઓગણપચાસ બેઠકો ઉપર છઠ્ઠા તબક્કામાં સત્તાવન બેઠકો પર પચીસમી મેના રોજ મતદાન થશે જ્યારે પહેલી જૂને સાતમા અને છેલ્લા તબક્કામાં સત્તાવન બેઠકો પર મતદાન થશે कमिंग टू दी जनरल इलेक्शंस टू दी लोकसभा जो विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक त्यौहार है सबसे बड़ा लोकतांत्रिक त्यौहार बिगेस्ट 543 हंड्रेड फोर्टी थ्री पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्युएंसीज ऑफ विच एट्टी फोर आर रिजर्व फॉर एससीज एंड फोर्टी सेवन आर रिजर्व फॉर एस टीज तो इस पांच सौ तैतालीस पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्युएंसीज के महात्यौहार में शेड्यूल बताने से पहले सभी वोटर्स का फिर से हाथ जोड़ के आग्रह अनुरोध गुजारिश दैट प्लीज प्लीज ज्वाइन फॉर वोटिंग कम ऑन द डे ऑफ बोटिंग छुट्टी मनाने ना जाएं जरूर आ जाएं। शेड्यूल ऑफ द लोकसभा पोल फेज वन वील डू इट इन सेवन फेजेस एज वज डन लास्ट टाइम सेवन पेजेस फेज वन विल स्टार्ट फ्रॉम ट्वेंटी मार्च नोटिफिकेशन फेज वन का शेड्यूल एक दिन से हमें दो बार करना पड़ रहा है फिर बिहार के लिए वहां एक फेस्टिवल है तो नोटिफिकेशन की डेट सेम है लेकिन बस लास्ट डेट ऑफ विड्रॉवल हमें तीस मार्च की जगह दो अप्रैल सिर्फ बिहार की फर्स्ट फेज के लिए करनी पड़ रही है चूंकि वहां त्योहार है और 19 अप्रैल को यहां आ, बोटिंग होगी और पूरी कंट्री में 4 जून को काउंटिंग होगी सो फेज वन दिस विल लुक लाइक दिस ये मैप भी हम आपको प्रोवाइड कर देंगे अभी ये जो येलो पोर्शन है ये ऐसा दिखाई देगा तो इसमें जो फेज वन का जो मैप है इसमें नॉर्थ ईस्ट नीचे तमिलनाडु राजस्थान सेंटर में छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश और उत्तराखंड और ऊपर में जम्मू कश्मीर की वन पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्युएसी ये येलो फर्स्ट फेज का आपके सामने में आ, मैप है सेकंड फेज सेकंड फेज और फर्स्ट फेज में 21 स्टेट्स जाएंगी पोल में सेकंड फेज will notification will start on 28th of march and date of poll will be 26th of april similarly here in case of j and k because of the uh, some holiday the date of uh, one day would be different date of security of nomination would be different but date of uh, gazette notification or date of poll would be common phase 1 may 21 rajya पोलिंग uh, में जाएंगे और फेज uh, टू में उसमें से और राज्य जुड़ जाएंगे सो दिस इज द मैप विच वुड बी फेज टू जिसमें हम नॉर्थ ईस्ट में काफी जगह चुनाव को कंप्लीट करते हुए तमिलनाडु में कंप्लीट करते हुए सेकेंड uh, फेज में राजस्थान को भी कंप्लीट करेंगे फेज थ्री वुड बी फ्रॉम ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल एंड डेट ऑफ वोल्ड विल बी सेवेंथ ऑफ मे इसमें भी टोटल ट्वेल्व स्टेट्स उस समय में जा रही होंगी और इस फेज में तीन नए राज्य में चुनाव शुरू होगा इसका मैप कुछ इस तरह से दिखाई देगा राजस्थान हम कवर कर चुके होंगे तमिलनाडु कवर कर चुके होंगे केरला कवर कर चुके होंगे गुजरात इसमें कवर कर लेंगे नॉर्थ ईस्ट पूरा कवर कर चुके होंगे और हम नए राज्यों को मिला के तीन इसमें नए राज्य भी जुड़ेंगे फोर्थ फेज में एटींथ अप्रैल को गजट नोटिफिकेशन होगा और डेट ऑफ पोलिंग वुड बी थर्टींथ ऑफ मे डेट ऑफ काउंटिंग इन द एंटायर कंट्री वुड बी फोर्थ ऑफ जून फॉर ऑल बाई इलेक्शन फॉर द असेंबली इलेक्शन फॉर द पार्लियामेंट्री इलेक्शन इसका मैप कुछ इस तरह का दिखाई देगा इस समय तक हम इसमें तेलंगाना आंध्रा उड़ीसा वुड स्टार्ट एंड बाई देट टाइम अदर देन दैट एंटायर साउथ इंडिया वुड बी कम्प्लीट एंटायर वेस्टर्न इंडिया वुड बी कम्प्लीट नॉर्थ ईस्ट वुड बी कम्प्लीट और फिफ्थ फेज छब्बीस अप्रैल से शुरू होगी और बीस मई तक चलेगी बीस मई तक डेट ऑफ पोल होगी बीच में नॉमिनेशन स्क्रूटनी और विड्रॉल की डेट्स रहेंगे काउंटिंग ऑफ कोर्स फोर्थ ऑफ जून इट विल लुक लाइक दिस फ्रंट ऑफ यू एंड फेज फाइव में फोर्टी नाइन कॉन्स्टिट्युएंसीज विल बी गोइंग टू दोल फेज सिक्स में फिफ्टी सेवन कॉन्स्टिट्युएंसीज विल गो टू दोल स्टार्टिंग फ्रॉम दि गजट नोटिफिकेशन ऑन ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रिल एंड फिनिशिंग ऑन ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर इसका मैप कुछ इस तरह का दिखाई देगा कि मोस्टली यूपी बिहार बंगाल उड़ीसा और साथ में कुछ नॉर्थ का पोर्शन चालू रहेगा लास्ट फेज सेवेंथ फेज नोटिफिकेशन विल बी ऑन सेवेंथ ऑफ मे एंड पोलिंग ऑन फर्स्ट ऑफ जून तो लास्ट पोलिंग वुड बी ऑन फर्स्ट ऑफ जून एंड काउंटिंग ऑन फोर्थ एंड इस फेज में पूरा पंजाब हरियाणा भी शामिल रहेगा बंगाल बिहार उड़ीसा दिस इज हाउ द मैप विल लुक लो डिनोट दी फर्स्ट फेज एंड अकॉर्डिंगली दीजेंड्स आर गिविन वी विल शेयर दिस मैप ऑल्सो विद यू जा आप इसे अपने साथ रख सकें इसके हिसाब से देख सकें ये भी कोशिश की है हमने और अगर पूरी फेज वाइज हम पिक्चर दें यह भी एक अच्छी स्नैपशॉट है जिसमें फेज वन में एक सौ दो कॉन्स्टिट्यूंसिज फेज टू में एटी नाइन फेज थ्री में नाइन्टी फोर फेज फोर में नाइन्टी सिक्स फोर्टी नाइन फिफ्टी सेवन फिफ्टी सेवन सो विल स्टार्ट विद हंड्रेड टू दार्जेस्ट स्लोली कम डाउन एंड फिनिश नॉर्थ ईस्ट मूव अप्रॉम द साउथ एंड फिनिश देस्टर्न एरिया तो इसमें वेदर और हर चीज का ध्यान रखते हुए काफी सोचने के बाद यह शेड्यूल बनाया गया है विद दिस जो सिंगल फेज सिंगल पोल डेट है वो 22 स्टेट में होगी दो राज्य चार बार में जाएंगे कर्नाटका राजस्थान त्रिपुरा मणिपुर तीन फेज में दो जाएंगे छत्तीसगढ़ एंड आसाम चार फेज में तीन जाएंगे उड़ीसा मध्य प्रदेश झारखंड फाइव फेज में दो जाएंगे महाराष्ट्र एंड जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर की हर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्युएंसी के लिए एक फेज होगी और सात फेज में तीन जाएंगे उत्तर प्रदेश बिहार एंड वेस्ट बंगाल